अस्सलामुअलैकुम प्यारे बच्चों, क्या हाल है प्यारे बच्चों। हमारे पास एक पुलिस कार है, इसको हमें कलर करना है और इसको कलर कौन सा करना है, ब्लू कलर। ये ब्लू कलर हो गई है। ब्लू पुलिस कार स्कूल बस है वाइट कलर की, इसको भी हमें कलर करना है। देखते हैं कौन सा कलर, येलो कलर। येलो स्कूल बस तैयार हो गई है। मेरे चैनल का नाम चंटो है, इसको लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। हमारे पास एक वाइट कलर की है गाड़ी, इसको रेड करना है, रेड फायर ट्रक। उसके बाद हमारे पास एक रेड कार है, इसको हमने वाइट कलर करना है। वाइट के बाद हमारे पास है ग्रीन, इसको हमने ग्रीन करना है। मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। और ये ग्रीन गाड़ी तैयार हो गई है। ये 5 गाड़ियां तैयार हो गई हैं। अब हमें इनके टायर चेंज करने हैं, सब गाड़ियों के टायर चेंज करने हैं। रेड स्कूल बस, ये इनके टायर चेंज हो गए। अब इसको अंदर खड़ा करना है। ये अंदर खड़ी हो गई और ये स्कूल बस चली जाएगी। अब ये येलो टैक्सी आई है, इसके भी टायर चेंज करने हैं। येलो स्कूल बस से इसके टायर चेंज होंगे। येलो टैक्सी, और ये येलो बस चली जाएगी। उसके बाद ये ग्रीन आई है, इसके भी टायर चेंज करने हैं। ग्रीन स्कूल बस, इसके बाद ब्लू आई है, ब्लू स्कूल बस। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स करें। आपको मेरी वीडियो कैसी लगती है लाजमी कमेंट्स करें। इसके बाद ये पर्पल आई है पुलिस कार, इसके भी टायर चेंज करने हैं। पर्पल स्कूल बस, इसके भी टायर चेंज हो गए। अब देखते हैं क्या होता है। ये हमारे पास 5 कलर के बॉल हैं और अंदर गाड़ियां हैं।
पहले गाड़ी रेड फायर ट्रक आ गया। नंबर 2 पर स्कूल येलो स्कूल बस आ गई। नंबर 3 पर ये ग्रीन ट्रक आ गया। ओ ये उल्टी हो गई, अब सीधी हो गई है। नंबर 4 पर है ब्लू ट्रक, ब्लू एम्बुलेंस। व्हाइट एम्बुलेंस। उसके बाद ब्लैक पुलिस कार आ गई। तो कितनी व्हाइट बल्ले आ गई पुलिस कार। रेड फायर ट्रक आ गया, व्हाइट एम्बुलेंस आ गई। ये अब ऊपर जा रही है। रेड बॉल आ गई हैं, कितनी सारी रेड बॉल आ गई हैं। व्हाइट एम्बुलेंस आ गई है। पर्पल कलर की बॉल आ गई है, फुटबॉल। अब ये सारी गाड़ियां एक जगह पर इकट्ठी हो गई हैं। ये ग्रीन ट्रक आ गया। तो प्यारे बच्चों, मेरी वीडियो आपको कैसी लगी लाजमी कमेंट्स करें। शुक्रिया।